दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है नज़ला, खांसी, बुखार, वायरल इन्फेक्शन के लिए। ये सिर्फ डोसेज एडल्ट्स लोगों के लिए है, यानी कि जो लोग 18 साल से बड़े हैं। जैसा कि आप लोग नाम पढ़ सकते हैं, देख भी सकते हैं, मैफनिक, एक्टिफाइड पीकॉल्ड, सिबुश 200 mg और डेंजिन, ये चारों टेबलेटें ले सकते हैं आप लोग। सबसे पहले तो आप लोग पैराडोल लीजिए हल्के फुल्के नज़ले ज़ुकाम में, और अगर उसके बाद भी आप लोगों को 2-3 दिन के बाद फ़ायदा ना हो तो उसके बाद आप लोग ये गोलियां इस्तेमाल कर सकते हैं। हमेशा ये गोलियां आप लोग खाने के बाद इस्तेमाल करें। एक सुबह शाम का डोज होता है, 3 दिन इसको इस्तेमाल करें रेगुलर। इंशाल्लाह ये आपका नज़ला, बुखार, खांसी, सीने की जकड़न में बहुत अच्छा काम करेगी। लेकिन याद रखिए कि 3 दिन मुकम्मल खाएं इस दवा को, और उन 3 दिनों में आप लोग परहेज़ करें। ठंडा पानी, खट्टी चीज़ें, मिर्च वाली चीज़ें, इन चीज़ों से आप लोग परहेज़ कीजिए। और ये आप लोग सुबह शाम डोसेज लें इसका, खाने के बाद और नाश्ते के बाद 1-1 गोली। इंशाल्लाह आप लोगों का मसला हल हो जाएगा अल्लाह पाक के करम से। और आप लोग ये ज़्यादा महंगी भी नहीं है, आपकी पहुँच में आसानी से आ जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।